ठीक है, और इसी पर चर्चा भी करेंगे आज हम। डॉक्टर मीना व्यास पटेल, मनोचिकित्सक, हमारे साथ जुड़ चुकी है। बहुत स्वागत है आपका सूर्य समाचार पर मीना जी। मीना जी देखिए, ये जो मामले आ रहे हैं कि पत्नी ने अपने पति का मर्डर कर दिया, देखिए आप या हम इस बारे में सोच भी नहीं सकते अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करते ही इस तरीके का खौफनाक कदम। मैं पहले जानना चाहूंगी आपसे कि आखिर ऐसे लोगों के माइंड में क्या चलता है। वो शादी से पहले इनकार भी कर सकते हैं या घर छोड़ सकते हैं, लेकिन शादी करके और फिर ऐसे मर्डर कर देना। जी, बहुत ही गंभीर मुद्दा है और इस तरह की घटनाएं हम देखते रहते हैं। पिछले पिछले जैसे आपके रिपोर्ट्स में बताया गया, वैसे इस तरह की घटना आगे भी हुई है और हो रही है। देखिए, मैं कहना चाहूंगी कि इस तरह की मानसिकता जो है पनपती कहाँ से है, क्यों पनपती है। पहले तो हम लोग इतनी फास्ट जिंदगी जी रहे हैं कि हम बच्चों पे ध्यान नहीं दे पाते हैं। पेरेंट्स है वो ध्यान नहीं दे पाते हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं वो बाद में, पहले उसके दिमाग में क्या चल रहा है, उसकी लाइफ में क्या चल रहा है, वो किस चीज को किस तरह से लेते हैं, वो पेरेंट्स को कुछ पता ही नहीं है। वो वीडियोस देखते हैं, मूवीज देखते हैं, बाहर की दुनिया देखते हैं, लेकिन वो देखने के बाद वो किस एंगल से उस चीज को लेते हैं वो देखना बहुत जरूरी है। और वो नहीं देखते हैं तो बच्चे अपने आप जो बाहरी दुनिया में जिस तरह से जिया जाता है, जिस तरह से दिखाया जाता है, जिस इंसान को पर्दे में हीरो बताया जाता है, जिस लड़की को अच्छा पहनावा, अच्छा वो सब देख के इतने प्रभावित हो जाते हैं कि उनको ये लाइफ जीनी ही है, कुछ भी करके ये जीना ही है। और रिश्तों का मतलब नहीं पता है, रिश्ता क्या होता है, रिश्ता क्यों होता है और रिश्ता जीवन में क्या महत्व रखता है, ये चीजें हम समझाते नहीं है, ना समझ पाते हैं। क्योंकि सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ इतना फास्ट चल रहा है कि किसी को किसी के साथ बैठ के नॉर्मल टॉक करने का टाइम नहीं है। और पेरेंट्स में मैं कहना चाहूंगी कि आजकल सभी की लाइफ में इस तरह के रिलेशन जिस तरह से पनपते हैं तो उनको एप्रिसिएट किया जाता है। देखिए, घर में ज्यादातर एंटरटेनमेंट में अगर आप टीवी ऑन करते हैं तो उसमें सीरियल्स देखते हैं, महिलाएं टीवी सीरियल्स देखती हैं, तो उसमें चीजों को बहुत नॉर्मल तरीके से बताया जाता है कि ये जो हीरो होता है उसकी 2-3 वाइफ है, या लड़की है जो नॉर्मल फैमिली से है, उसको बॉयफ्रेंड भी है, हस्बैंड भी है और लाइफ इस तरह की है। तो ये जो नॉर्मल बनाया जाता है तो लोगों को लगता है ये कुछ गलत है ही नहीं। और उसी चक्कर में जहां पैसा है तो शादी कर लिया, लेकिन जो दिल है, दिमाग है, वो किसी और लड़के के साथ है। तो ऐसे में अपना शादी का कोई इंपॉर्टेंस या शादी का जो फोकस है वो नहीं रहता। बिल्कुल, ये बिल्कुल ठीक कहा आपने। देखिए, क्योंकि सीरियल जो लोग देखते हैं उनके माइंड में गहरी छाप भी इसकी रह जाती है। ठीक है, पहले कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, शांतिलाल हमारे साथ राजस्थान से जुड़े हैं। शांतिलाल जी, आप भी अपनी राय दे सकते हैं इस पर। मैडम, जी शांतिलाल जी, आपकी आवाज आ रही है, आप अपनी राय दे सकते हैं। किसी जमाने में समाज के और माँ बाप परिवार वाले बालिक, हमारे जो बालिक बच्चे रहते थे उनके ऊपर समाज का पूरा ध्यान रहता था कि कहाँ आते हैं, कहाँ जाते हैं। लेकिन आज हमारी सामाजिक व्यवस्था लड़खड़ा गई है। आज बच्चे एडवांस हो गए, 17-18 साल की उम्र में ही प्रेम करने लग जाते हैं। और कोई धनवान बच्चा रहा तो उसकी तरह आकर्षित हो गया। वो धनवान बच्चे की मानसिकता क्या है, कितनी गिरी हुई, वो नहीं सोचती समझती है। फिर आज वीडियो प्रकरण बहुत चलता है, वीडियो बना लेते हैं, फिर ब्लैकमेल करते हैं। कहीं लुटेरी महिला पकड़ी जाती, शादी के नाम से अनगिनत लड़कों से शादियां करती, फिर धन लूट के चली जाती है। हमारे देश में एक वैसा ही बनता जा रहा है, क्योंकि इसकी तरफ समाज का ध्यान नहीं। समाज की तरफ ध्यान है हिंदू, मुसलमान, मंदिर, मस्जिद, वहाँ तो ज्ञान बांटने का एक माध्यम है, लेकिन वहाँ भी कोई ज्ञान नहीं बांटा जाता। उसके ऊपर सिर्फ राजनीति करके कोई हिंदू राष्ट्र तो बनेगा नहीं। हमारी संस्कृति पूरी खत्म होती जा रही है। बच्चे और बच्चियों के ऊपर किसी तरह की पकड़ रही नहीं। और
एक एक लड़की को 5-5 बॉयफ्रेंड रहते हैं, रात को एक बॉयफ्रेंड अलग, सुबह एक अलग। आपको अगर आप स्कूलों में जाके न्यूज वाले छानबीन करेंगे या पुलिस स्टेशनों में जाके आप छानबीन करेंगे तो आपको हकीकत पड़ेगी कि आज की जो हमारी नस्ल है उनको संस्कृति या ज्ञान से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं। और इधर नरेंद्र मोदी बोलते हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, राम राज्य लाएंगे। अरे राम जी और सीता माँ ने तो मर्यादा का पालन किया और आज हमारे बच्चों में कोई तरह का मर्यादा का पालन ही नहीं है। ये सिर्फ राजनीतिक वाले आज 11 साल से मोदी हिंदू राज, राम राज्य मूर्ख बना के लोगों को। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका शांतिलाल जी, आपने अपनी राय को रखा। तो मीना जी हमारे साथ लगातार बनी हुई है, इसी पर हम चर्चा भी कर रहे हैं। मीना जी देखिए, क्या परिवार होने के बावजूद भी आजकल महिलाएं अकेला महसूस कर रही हैं? क्योंकि देखिए कहा जाता था कि पहले क्या होता था कि अपनी बच्चियों को जो माताएं हैं या घर की कोई भी अन्य सदस्य हैं, महिलाएं हैं, वो उनको समझाते थे हर पड़ाव में, उनके लाइफ के हर स्टेज पे उनको समझाते थे। लेकिन अब शायद समझाने वाला कोई नहीं है, सभी बहुत ज्यादा बिजी हो चुके हैं अपनी लाइफ में, अपने स्केड्यूल में। देखिए, पहली बात तो ये है कि समझाने वाला, देखिए पहले फैमिली किस तरह से होता था, ग्रैंड पेरेंट्स साथ में रहते थे, तो बड़े लोग घर में रहते थे, तो एक माहौल बनता था किस तरह से बैठना है, क्या बात करनी है, साथ में खाना खाना है, इस तरह का माहौल रहता था। बच्चे ऐसे में बड़े होते थे और बड़े होते थे तो काफी कुछ चीजें पेरेंट्स के ऊपर नहीं रहता था। ग्रैंड पेरेंट्स आधा काम कर लेते थे और सिखा देते थे, समझा देते थे। लेकिन अभी ये हुआ है कि फैमिली टूट गया है, सब लोग अपना अपना अलग अलग ग्रैंड पेरेंट्स से दूर हो गए हैं बच्चे, और पेरेंट्स इतना ध्यान दे नहीं पाते हैं। देखिए, मैं कहना चाहती हूँ कि महिलाएं अकेलापन हो गया है। हाँ, ये वही वजह है जो फैमिली टूटने की वजह से महिलाएं अकेली हो गई। अभी देखो, पैसे की खातिर अपने निजी लाइफ को सेटल करने के लिए जिस तरह से परिवार टूटता है, गांव से छूट के शहर में आ जाते हैं, लेकिन पैसा तो कमा लेते हैं, लेकिन बच्चों को संस्कार नहीं दे पाते हैं, जिंदगी किस तरह से जीनी है वो नहीं बताते। प्रैक्टिकल लाइफ किसे कहते हैं और अपना फैमिली किसे कहते हैं, बाहर के लोगों से बैलेंस करके कैसे जीना है, ये सारी चीजें मिस हो जाती है जो ग्रैंड पेरेंट्स कर लिया करते थे। तो बात यही है, बात यह है कि बच्चों को रिश्तों का, अभी देखो मैं एक बात बताना चाहती हूँ कि एक लड़की 4 बॉयफ्रेंड रखेगी, क्या पर्पस से रखेगी? उसकी सपने बहुत है, डिमांड बहुत है, लेकिन हर डिमांड उसकी घर में फुलफिल नहीं होती है। अभी एज भी नहीं हुई है कि वो सारे इंडिपेंडेंट हो जाए और अपनी जिंदगी की सारी जरूरतों को पूरी कर सके। तो फिर वो ये लड़की बॉयफ्रेंड रखेगी। एक लड़का होगा जो उसका मोबाइल रिचार्ज कर देगा, एक लड़का होगा जो उसकी और रिक्वायरमेंट कंप्लीट कर देगा। ऐसे करते मतलब रिश्तों का उसको कोई इंपॉर्टेंस है ही नहीं, मतलब पता ही नहीं है उसको कि किस तरह से लड़की की जिंदगी होती है। और लड़कों का और लड़की का जहां रिश्ता बनाते हैं तो उसमें क्या क्राइटेरिया उसको सेट होता है वो नहीं देख पाते हैं। हर लड़के और हर लड़की का बेस अलग होता है, उसका जो पेरेंट्स, फैमिली, फाइनेंशियल कंडीशंस, उनकी हॉबीज, ये सारी चीजें अलग होती है। और वही चीजें सेट करके लड़के लड़की को अपना रिलेशन आगे बढ़ाना चाहिए और उसमें भी थोड़ा टाइम देना चाहिए कि एक दूसरे को समझ पाए। यहाँ पे तो फास्ट फूड की तरह रिलेशन बनते हैं और ब्रेकअप भी उतना ही जल्दी हो जाता है। और जहां पे ये मैनेज नहीं कर पाते हैं, देखिए मैं कहना चाहूंगी आपके माध्यम से कि जहां पे ये सारी चीजें मैनेज नहीं हो पाती है, शादी हो जाती है और फिर कुछ सिचुएशन और क्रिएट हो जाती है तो वो बैलेंस नहीं कर पाते और तभी जाके क्राइम का रास्ता अपनाते हैं, क्योंकि पेरेंट्स छूट गए हैं, पेरेंट्स ने कुछ समझाया नहीं है और शादी हो चुकी है, बॉयफ्रेंड के पास अपना सारी रिलेशन भी बनाया हुआ है, तो ऐसे में क्या करेंगे? तो फिर वो क्राइम का रास्ता अपनाएंगे। जी अच्छा, देखिए क्योंकि क्या पारिवारिक दबाव में जो बेटियों की शादी हो रही है, लड़कियों की शादी हो रही है, हाँ ठीक है वो दबाव में शादी कर लेती है, लेकिन आखिरकार तो उनको अपना प्रेम ही चाहिए। कहते हैं ना कि प्यार अंधा होता है, क्या ये कहावत यहाँ पर बैठती है? देखिए मैं कहना चाहूंगी कि दबाव पहले जैसा अब नहीं रहेगा। हर पेरेंट्स समझने लगे हैं कि वो फ्रीडम दे देते हैं कि आपको पसंद है लड़का, ठीक है,
आप कर लो। ज्यादातर ये होता है, मेरे पास जितने केसेस आते हैं उसमें पेरेंट्स अब ना ज्यादा बच्चों की लाइफ में इंटरफियर नहीं करना चाहते, कूल पेरेंट्स बन चुके हैं। तो वो कूलनेस में वो बच्चों को आजादी दे देते हैं, उनको बैठ के समझाते नहीं कि तुम जिस लड़के को पसंद कर रही हो वो तुम्हारे लिए तुम्हारे हिसाब से किस तरह से आगे जाके लाइफ में आपका दोनों का लाइफ सेट होगा। तो ये सारी चीजें बैठ के जो हेल्दी टॉक करनी चाहिए वो नहीं होती है। इसीलिए लड़की को लगता है कि ये इसका पहनावा अच्छा है, वो परफ्यूम अच्छा लगाता है, बाइक अच्छा चलाता है, उसका जो बातचीत करने का तरीका सही है, तो ये मेरे लिए पसंद है, ये मुझे पसंद है, और आगे नहीं चला तो ब्रेकअप कर ही लेंगे। अगर वो शादी और ब्रेकअप बॉयफ्रेंड में कोई फर्क नहीं, अंतर नहीं होता है। जैसे बॉयफ्रेंड को छोड़ दिया वैसे हस्बैंड को भी, अगर हस्बैंड ने रिलेशन को सीरियसली ले लिया और दोनों में कोई मनमुटाव हो जाता है। बिल्कुल ठीक है मीना जी, आएंगे आपके पास। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, आधिर मुखर्जी देहरादून से हमारे साथ जुड़े हैं। आधिर जी, आप भी अपनी राय दे सकते हैं इसको लेकर। जी मैम, इस तरह के केसेस पूरे देश में जिस तरीके से हो रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं पेरेंट्स की भी गलती है, क्योंकि हम लोग अपने बच्चों से समय के अभाव के कारण बहुत दूर हो रहे हैं और बच्चे अपनी जो समस्याएं हैं वो किसी को शेयर नहीं कर पा रहे हैं, और शेयर ना करने के कारण उनको एक्सपीरियंस नहीं है जीवन का। क्योंकि मैंने देखा है अपने जीवन में बहुत सारे लोग नए नए रिश्तों में धोखे खा रहे हैं, और समय भी एक ऐसा है कि जो एक विकट परिस्थितियों में बच्चों की परवरिश हो रही है। तो उसमें मेरा यही कहना है कि सभी पेरेंट्स से अनुरोध है कि वो अपने बच्चों के साथ मित्रों की तरह उनको समय दें, उनकी काउंसलिंग करें, उनके जो दिल की दर्द की बातें हैं वो पूछें, जबरदस्ती शादियां ना करें, चाहे वो लड़का पक्ष हो या लड़की पक्ष हो, और दोनों को वो पेरेंट्स ये कहे, अगर लड़का भी लड़की देखने जाता है तो लड़की से बात करे कि भाई कहीं तुम्हारा कोई अफेयर है, कुछ है, तो आप अपने परिवार की चिंता ना करें, मैं इसमें अपनी तरफ से शादी को मना करता हूँ अगर आपका कुछ है। तो जब तक ये पारदर्शिता नहीं आएगी तब तक ये जो समस्याएं हैं ये कम नहीं होंगी, बढ़ती जाएंगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका धीर जी, आपने अपनी राय को रखा। तो आपकी टीवी स्क्रीन पर भी नंबर फ्लैश हो रहा है, फोन उठाइए अपना और राय दीजिए इसको लेकर, क्या कहना है आपका। मीना जी हमारे साथ लगातार बनी हुई हैं चर्चा के लिए। मीना जी देखिए, अभी जो कॉलर जुड़े थे उनका भी यही कहना था, जैसे कि हम चर्चा भी कर रहे थे कि पेरेंट्स की गलती है, पेरेंट्स टाइम नहीं दे पाते हैं, डिस्कस नहीं कर पाते हैं, समझा नहीं पाते हैं अपने बच्चों को आज के बिजी शेड्यूल में। मानसिक बीमारी या फिर सामाजिक संस्कार, आपको क्या लगता है ज्यादा स्ट्रॉन्ग जिम्मेदार कौन है इसको लेकर। देखिए, पेरेंट्स का एक प्रोसेस रहता है, जब बच्चा टीनेज का बनता है तब उसकी फिजिकल और मेंटल चेंजेस आते हैं, तो वो बहुत ही लाइफ का इंपॉर्टेंट पीरियड होता है। अब पेरेंट्स के पास ये नॉलेज होना चाहिए, या पेरेंट्स को किसी कहीं समझना चाहिए कि मेरा बच्चा टीनेज में आ रहा है, बराबर है, तो वो उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो फिजिकल रिलेशन को किस तरह से लेते हैं, नॉर्मल लेते हैं, किस तरह से लेते हैं। अच्छा, लड़का लड़की बाहर घूमने जाते हैं, दोस्ती यारी करते हैं, तो वो कैसे लड़के से साथ होना चाहिए, किस तरह से होना चाहिए, कितना अपना सेफ्टी देखना है, कितना उसके साथ खुल के रहना है, कितना नहीं रहना है, क्या बातें करनी चाहिए, लड़के के बारे में क्या जानना जरूरी है। लड़के के सामने भी मैं यही कहना चाहूंगी कि जब लड़का लड़की के साथ मिलता है तो लड़की का नेचर को जानने की कोशिश करनी चाहिए। मैं दोस्ती करते हैं तो फिर साथ में पहले मैच तो करे कि उसका दिमाग कैसा चल रहा है, उसकी लाइफ के बारे में उसकी क्या विचार है, वो विचार तो मैच करे पहले, फिर जाके आगे बढ़े कि हाँ हमारा रिलेशन आगे अच्छा जा सकता है, कॉन्फिडेंस आ सकता है। ठीक है मीना, लेकिन यहाँ पे ठीक है, एक कॉलर जुड़ेंगे मुंबई से हमारे साथ जुड़े हैं, एक कॉलर उदय हमारे साथ जुड़े हैं। उदय, आप भी अपनी राय दे सकते हैं इसको लेकर। जी बिल्कुल, मैं राय देने से पहले एक सवाल का जवाब चाहूंगा। आपकी जो गेस्ट है, आपकी जो मनोचिकित्सक आपके साथ जुड़ी हैं, उनसे कि अरेंज मैरिज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि अरेंज मैरिज में आज के वक्त में ज्यादातर मामले ऐसे ही आ रहे हैं जहाँ पे या तो कभी पति पत्नी की हत्या कर देता है, कभी पत्नी पति की हत्या कर देती है,
तो अरेंज मैरिज आज के वक्त में क्या उसका कुछ भविष्य है, या हर कोई लव मैरिज ही करे? और दूसरी चीज ये कि ऐसे मामलों में हम अक्सर देखते हैं कि जब भी ऐसे मामले आते हैं, लड़कियां अक्सर ब्लेम, सारा का सारा ब्लेम लड़कों पे डाल देती है। उनका सीधा जवाब यही होता है कि उन्हें शादी का झांसा देकर बहकाया गया, उन्हें अगवा कर लिया गया। अब क्या लड़कियां इतनी बेवकूफ हो चुकी हैं, क्या उनके पास खुद का दिमाग नहीं होता है कि उनको कोई शादी का झांसा देकर बहका सकता है? ये जवाब देकर तो वो खुद तो बच जाती है, लेकिन जो उनके साथ जो लड़का होता है वो फंस जाता है, और एक को तो वो पहले ही मार चुकी होती हैं। जी ठीक है उदय, बहुत शुक्रिया आपका, आपने भी अपनी राय को रखा। मीना जी, क्योंकि हमारे दर्शक ने एक सवाल पूछा है कि अरेंज मैरिज करनी चाहिए या नहीं, क्योंकि अरेंज मैरिज में अब पति पत्नी को मार देता है या पत्नी पति को मार देती है, तो अब लोग डरने लगे हैं, क्योंकि पहले यही कहा जाता था कि अरेंज मैरिज इज द बेस्ट। बहुत अच्छा और सही सवाल है, और ये इसका जवाब देते हुए मुझे बहुत सही लग रहा है कि ये जो क्वेश्चन है हर एक लड़का लड़की और हर एक पेरेंट्स में रहता है। लव मैरिज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अरेंज मैरिज में भरोसा करना चाहिए या देखिए, मैं ये कहना चाहती हूँ, अरेंज मैरिज करे या लव मैरिज करे, पेरेंट्स की परमिशन के साथ साथ उनकी मर्जी भी जाने, उनको साथ रख के करे, दोनों के पेरेंट्स, दोनों को कन्विंस करिए, तब तक वेट करिए। वो वेटिंग पीरियड में ही समझ में आ जाएगा कि लड़का कितना सपोर्टिव है या लड़की कितनी सपोर्टिव है। ठीक है, तो पेरेंट्स को साथ में लेके अगर अरेंज मैरिज किया जाए या लव मैरिज कर जाए, और अपनी बात खुल के बोले, उसको बच्चों को प्लेटफॉर्म पूरा दीजिए कि उनको खुल के बात करे, कि फ्यूचर प्लानिंग करे, तभी जाके समझ में आ जाएगी किसके क्या विचार है। तो ये सारे फैमिली मिलके अगर ये डिसीजन लेते हैं, तो चाहे लव मैरिज हो चाहे अरेंज मैरिज हो, काफी हद तक सेफ रहता है। और अगर आगे जाके भी अगर मैरिज में कोई प्रॉब्लम आती है, तो वही पेरेंट्स दोनों पूरा परिवार मिलके उस बात का सोल्यूशन निकालेंगे। अगर नहीं रह सकते हैं तो उसका भी सोल्यूशन है, पर क्राइम तो नहीं होगा। एटलीस्ट जो क्राइम हो रहा है उसको हम रोक सकते हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मीना जी, आपने बहुत ही खूबसूरती से इस बात को समझाया। आपकी आवाज में